भाई बकरी बेचना है। हाँ बेचना है। ये व्हाइट वाली कितने की है? 12,000 का। बहुत महंगा है। सस्ता में चाहिए? हाँ हाँ। ये काली वाली आपको सस्ती में मिल जाएगा। कितना महीना का है? 8 महीना का है। दाम? दाम आप सोचो। 2500? और कम? 2000? और कम? 1500? और कम सोचो। सीरियसली? 500? देख भाई, न तेरा न मेरा, गाड़ दे और ले जा।